राम राम भाई, सारे भाई ना भाई, स्वागत है भाई अच्छा हमारा ऑफ रोडिंग चैनल पे। तो भाई आज आपका तरह एक नई वीडियो लेकर आए हैं। अपन ने पहले देखा होगा तो फर्स्ट सेकंड थर्ड पार्ट अपन अपलोड कर रखा है, और भाई जिसने भाई नहीं देखा वो जाकर देख लो। तो भाई भी हो फोर्थ पार्ट। और भाई आज आप कराएंगे भाई साउंड चेंज उसकी, जो स्प्लेंडर है अपनी टोचन किंग, उसकी साउंड चेंज कराएंगे। जो कि पहला एक पाइप था भाई लो वाला लग रहा था उसमें, तो सीधे भाई खुद जुगाड़ कर रखा था भाई। आज भी भाई हमारा खुद का जुगाड़ होगा, कुछ मिस्त्री का दिमाग कुछ मेरा दिमाग, स्टील का पाइप वो कराएंगे भाई। एग्जॉस्ट खुद का एग्जॉस्ट बनावाएंगे, और सारे भाई ने देर को नहीं करा, जल्दी चलाएंगे। और भाई सारे भाई ने पूरी वीडियो बने रही हो। चलो चलते हैं, राहुल आलेगा। और भाई इब देखो सीधे मिस्त्री के लो भाई, बाइक तो जा रही मिस्त्री के उड़े है। राहुल साल ग्लैंड उठा ले, काट कुट कर रहे हैं, तैयार चल रहे। हाँ लो भाई पहुंच गए अंकल के दौरा। अब कराएंगे स्टार्ट बाइक पर काम। मैं देखो ये पहला लगवाया था अपन, फिर टूट गए, देखो डिग्गी भीतर डाली इसमें। और भाई पहला भाई दूसरा मार्क्स साइड चेंज कर दिया ना, ठीक है। और भाई ग्लैंडर चलाया टूट गया बुलेट भाई, बच गए तो बच गए। चल जाओ ना कड़ा है कोई नहीं भाई, ये भी ना काट लिया और करा स्टार्ट अपना काम। लो भाई चेंज कर दिया ब्लेड, ये भी कटिंग स्टार्ट कराएं सिलेंसर की। अंकल किसा लगाना आज? बढ़िया लगा अंकल, खुद बना होगा भाई कि मैं अंकल दिमाग कि मैं अपना दिमाग लगा गया और बढ़िया बना देंगे सिलेंसर, और साउंड भी ठीक कराएंगे आज बिल्कुल ओके। ओके रिपोर्ट कर देनी अंकल आज। लो भाई आएगी बारी कटने की इसकी। लो भाई सिलसिला हटा दिया है, काट दिया अंकल ने, ये अलग कर दिया। ओए गरम अंकल, लो भाई काटी पिटी चल, पाइप की काटी पिटी कराएंगे। लो भाई पाइप फैलाई अब, कटिंग चल पड़ी पाइप की। अंकल दो बनाने हैं, एक को बनावा। देखते हैं जोंडी देख के खाएं। देखो भाई किसा बना दिया तो छेद छेद के। देखो लो भाई कटिंग कर ली थी, जरी मार रही थी, बीटा कर लिया पाइप स्वागत है। तो बिल्डिंग का काम चल पड़ा। लास्ट में साउंड चेक जरूर कर देगा भाई, चेक करके दिखाओ सारे भैया था पीछे लगे साउंड। हेलो भाई बोलू आ गया चेक करने खातर क्या काम करा मैं। हाँ लाग रहे हाँ हाँ बोलू स्टीलर वाला किसा लगा अपना बढ़िया यार लगाओ स्टीलर, दो कटवावांगे सही हो जाएगा फिर। और पक्का मिस्त्री साहब बताओगे काम, तो बताओ भाई कौन सा ठीक रहा होगा। बाकी अपनी यही है, दो लगावा बड़े लगेंगे, दो सूत्रे लगेंगे ना, दो है ना लगाइए उसके नहीं आ रही जल्दी के। लो भैया अगर दो मुंह बनाने हैं तो यार तक कटिंग होगी इसकी, यार तक कटिंग करके फिर तो दो एक ही साइड काट देंगे, एक ऊपर करूँ और एक एड करूँ, दो हो जाएंगे।
फिर लुक चेक कराऊंगे, साउंड चेक कराऊंगे सारे भैया। था वीडियो बने रही हो, कड़े मत जाइयो, देखिए बहुत मजे आएंगे। और थोड़ा और कर लियो, छोटा छोटा कर लियो, छोटा और इस साइड कर लो, इस साइड थोड़ी और। हाँ यार तो भाई 2 सिलेंसर वाला लगाना सिस्टम स्टार्ट कर दिया था उन्हें। वो भाई एक तो ऐसा बन गया, दूसरा भी सेम बना देंगे तो बना दे सेम। फिर बीच में एक देकर कटिंग करके फिर वेल्डिंग स्टार्ट कर देंगे इसकी। तो वो ऑलराउंडर हो रहा है तो हो रहा ना, कुछ भी काम आ जाओ, कुछ कर भी ले काम अपना टाइम पास भाई। इन्हों लागेंगे भाई दोनों ऊपर था वो ये नोटिका का भाई। लो पहला वेल्डिंग कर लें फिर कराएं सिस्टम कटिंग फटिंग। पहले भैया वेल्ड कर लें जो जुगाड़ बनाया टिप्पर में। बैंड तो बना दिया भाई, देखो बस सीधा ही वो दिखावांगे जो कंप्लीट हो रही बिल्डिंग दोनों आके। लो भाई लास्ट बिल्डिंग चल पड़ी, इसके बाद लगा साउंड चेक कराऊंगे एक बार और फिनिशिंग कर देखना। पहले बार रोक ले जने पीछे गैप रहेगा भराऊंगा ना, प्लस सारे गैप ना भर देंगे, फिनिशिंग बाद में मारांगे इसका। लो भाइयों यो सिलेंसर ही बनवाया है, यो अपना पहला सिलेंसर है। यो बड़ा सिलेंसर था तो हमने भी परसों पर दिन कटवा दिया। यो भाई साइड में जो जगह था ना एक साइड राइट साइड तो अट जावा था तो हमने कटवा दिया भाई। यो कई बार टूट भी गया था तो फिर हमने थोड़ा मीडियम साइज का बनाया हमने भी यो, जो कि पहले यो था। पहले इसका बड़ा सिलेंसर है यो भाई। तो कोई नहीं भाई राड लिया मैंने कंप्लीट करके वहाँ फिनिशिंग करके दिखाऊंगे सारे भैया तो किसा लग गया। फिर साउंड जरूर चेक कराऊंगे सारे भैया तो बताइए कैसी लगी साउंड, कमेंट करो सारे भाई। चलो ये बाण दे ले जा रहे हैं राड ले आने दो और फिर दिखाऊंगे सारे भैया था। लो भाइयों भाई रात हो गई थी तो पूरी वीडियो दिखा ना पाया बीच में, तो भैया सिलेंसर लगा दिया बने ये पूरी भाई बेल्डिंग रह रही थोड़ी ही तो बाबा लिया थे घर ना बाइक ने तो अंधेरा हो रहा है भैया। लुक मनी है भाई बाइक की, बाकी साफ सुथरा करके भाई कल दिखावांगे नेक्स्ट व्लॉग में दिखावांगे जो बाइक का वीडियो गिराएंगे जो पा उसमें दिखावांगे। और भाई साउंड चेक करावांगे एक बार भी इसकी। करो स्टार्ट करे एक बार, मैं फोन कर पड़ू चल वो जगह में गाल दे क्योंकि भाई हम घर ना हाँ को नहीं करता, थोड़ी दूर आ रहे हाँ लाइट लूट को नहीं अड़ा है इस चक्कर में। और फिर भाई मुझे रात में किसी ने परेशान कराएंगे और वीडियो बनानी जरूरी। करो स्टार्ट, साउंड बताइए भाई कैसी हुई है। राहुल बैठ गया, राहुल करा स्टार्ट ही बीच में।
चलो भाई बताओ सारे भाई साउंड किसी लगी है भाई, कमेंट कर दो सारे भाई। बाकी भाई नेक्स्ट अपने वीडियो में देखियो, ये वक्त थोड़ा मोटा काम हो रहा है काम करा के, तो भाई सारे भाई लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो भाई। राम राम जय श्री श्याम सारे भाई।